गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई होप ऑल ऑफ यू फाइन एंड वेल एट योर होम। स्टूडेंट्स, ऑल ऑफ यू नो दैट नाउ वी हैव कंप्लीटेड 5 चैप्टर्स इन ज्योग्राफी। ओके, तो नाउ ऑल ऑफ यू ऑल्सो नो दैट आवर फर्स्ट टर्म एग्जामिनेशन विल बी हेल्ड फ्रॉम 10th of August 2020। सो नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द रिविजन क्लासेस फॉर योर फर्स्ट टर्म एग्जामिनेशन। तो नाउ इन द रिविजन, Now I have taken the first chapter, the chapter number 1, Earth as a planet. Now I have taken the chapter number 1, Earth as a planet for revision. Students, all of you know that. Now you see that here, the first chapter, and this is the syllabus given for the first chapter. What we are going to study in this chapter. So now you see it, shape of the earth. Earth as the home of humankind and the conditions that exist. So now the two main topics are given in this chapter. The Earth as a planet, and then after that, the Earth as a home of humankind. So I have decided to split this chapter into two parts. In the first part, we are going to study about the shape of the earth or earth as a planet, and then after that we are going to study about the earth as a home of humankind. So now we are going to start the first topic of this chapter, and the first topic of this chapter is the shape of the earth. Okay, before starting this topic, the shape of the earth, I am going to introduce with this chapter. Actually, students, we are going to know about that, about our earth. Okay, all of you know that our earth is also known as a watery planet. Why our earth is known as a watery planet? Because the 70% of the area of the earth is covered by the water. Or it also our earth is known as the blue planet. So students, I hope all of you got the answer why our earth is known as the blue planet or the watery planet, because the 70% of the area is covered by the earth. Okay, now we have the so many discussion about the shape of the earth. In the later period, nobody knows about the shape of the earth. So many people are knew that our earth is in a square shape or triangular shape, but nobody knows the actual shape of the earth. But in the 5th century, Aryabhatta, the astronomer and the mathematician of our country India, tell us about that the earth is in a circle shape. After that, the Greek philosopher Pythagoras also tell the same, that the Aryabhatta told us the earth in a spherical shape. Now after that, now we have the few experiments and the examples that prove the shape of the earth. So now in this condition, now you see that the proof that the earth is a spherical in shape. Now few examples are given in this chapter, like the number one example, the Bedford level experiment. So now in this experiment, we are going to know about the shape of the earth, students. Now you see that the two diagrams are given. This and this. Now with the help of this diagram, we are going to understand about the shape of the earth. Students, now you see that the two shapes of the earth is given. Now number one shape and the number second shape. Now this one is the number one shape of the earth is in the square, and the number second shape is in the semi circle. Okay. अब हमें बच्चों ये समझना होगा कि ये शेप क्यों दिए गए। एक्चुअली जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया कि बहुत साल पहले, अगर हम 100 साल 200 साल पीछे जाके देखें, तो किसी को नहीं पता था कि अर्थ का शेप कैसा है। जैसे आज हमें पता है कि ये एक स्फेरिकल शेप है, लेकिन लेटर पीरियड में ये किसी को नहीं पता था। तो जब हम लोगों ने कुछ एक्सपेरिमेंट किए, तब हम लोगों को जाके पता चला कि हमारे अर्थ का शेप कैसा है। तो उसी एक्सपेरिमेंट में एक ये एक्सपेरिमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बेडफोर्ड लेवल एक्सपेरिमेंट। बेडफोर्ड लेवल एक्सपेरिमेंट में
जो फोर साइंटिस्ट थे उन्होंने कैनाल के किनारे एक जमीन को लिया, कैनाल, कैनाल मतलब नहर के किनारे एक जमीन को लिया और वहां पर अपने एक्सपेरिमेंट को शुरू कर दिया। उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या देखा, उन्होंने लोहे के पोल यानी कि आयरन पोल्स को 5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे लगाया, जैसे आप देख रहे हैं। अगर इस तरीके से स्क्वायर शेप होता आपका, तो इन्होंने जब 5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे तीन पोलों को लगाया तो इनकी जो हाइट है मेजर करने पे सेम होती। लेकिन जब उन्होंने दूसरा इस तरफ से लगाया और यहां पे आप देखिए कि जो सेंटर में पोल लगा है उसकी हाइट सबसे ज्यादा है और उसके बाद से जो 5 किलोमीटर पे ये पोल्स फिक्स हैं तो उनकी हाइट इक्वल है। तो ये एक्सपेरिमेंट हमें प्रूफ करता है कि हमारा अर्थ जो है वो स्क्वायर शेप में नहीं है, हमारा जो अर्थ है वो एक स्फेरिकल शेप में है। नाउ द नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट दैट इज गिवन इन दिस चैप्टर एंड दिस वन इज द साइटिंग ऑफ द शिप। साइटिंग ऑफ द शिप मीन्स व्हेन यू आर स्टैंडिंग ऑन अ सी शोर, मीन्स जब आप एक समुद्र के किनारे पे खड़े होके देखते हैं और बहुत दूर से एक जब पानी का जहाज आता है तो आप क्या देखते हैं। जब बहुत दूर से एक पानी का जहाज आता है तो सबसे पहले आप उसका मास्ट देखते हैं, मास्ट मीन्स जो फ्लैग उस पे लगा होता है या क्लॉक का एक कपड़ा लगा होता है जो उसके विंड को कंट्रोल करता है, तो सबसे पहले वो दिखता है। फिर धीरे धीरे जब पानी का जहाज नजदीक आने लगता है तब हमें जाके कहीं पे पूरा जहाज दिखता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे अर्थ का शेप जो है वो स्फेरिकल शेप में है। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज अ पोल स्टार। व्हेन वी सी द पोल स्टार तो द पोल स्टार ऑलवेज सी एट द 90 degree एंगल। इफ द अवर अर्थ इज नॉट इन स्फेरिकल शेप तो वी कैन नॉट सी द पोल स्टार एट द 90 degree एंगल। नाउ नेक्स्ट एग्जाम्पल द सैटेलाइट पिक्चर्स। तो नाउ यू सी दैट द जीन पेप्टाइड नाउ द इन 1749 टू 1822 द फ्रेंच एस्ट्रोनॉमर ऑल्सो प्रूव दैट अवर अर्थ इज इन स्फेरिकल शेप। नाउ नेक्स्ट वीडियो इन नेक्स्ट सॉरी नेक्स्ट पैराग्राफ नाउ यू सी दैट द सैटेलाइट पिक्चर्स। तो व्हेन वी आर स्टार्टिंग टू रिसीव द सैटेलाइट पिक्चर्स तो नाउ द सैटेलाइट पिक्चर्स इज ऑल्सो टेल्स अस अबाउट दैट अवर अर्थ इज इन स्फेरिकल शेप। Now the next example, now few other examples are given like the lunar eclipse, the circular horizon, the sunrise and the sunset, the circumnavigation and the earth as a heavenly body. So now few other examples are given that proves that our earth is in spherical in shape. Now in the lunar eclipse, now you see that if our earth is in square shape, so it is not possible to see the lunar eclipse. Now with the because our earth is in the spherical shape, so we are able to see the shadow that is on the moon, so we clearly see the lunar eclipse. Then after that, the circular horizon, the sunrise and the sunset. So the sunrise and the sunset also prove that our earth is in spherical shape. अब जैसे हम लोग देखते हैं कि सूरज का उदय होना और सूरज का फिर अस्त होना ये तभी पॉसिबल हो पाया बेटा कि जब हमारा जो अर्थ था वो एक स्फेरिकल शेप में था। अगर वो स्क्वायर शेप में होता तो इट इज नॉट पॉसिबल टू सी द सनसेट एंड द सनराइज। नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज द सर्कम नेविगेशन। तो नाउ इन द सर्कम नेविगेशन नाउ यू सी दैट अ वन मैन दैट इज कॉल्ड द मैगलेन शिप इन विक्टोरिया कंप्लीटेड अ वन राउंड ऑफ द वर्ल्ड वॉयज इन 1522। मैगलेन जो था वो 1522 में शिप लेके निकला और उसने पूरे पृथ्वी का एक चक्कर लगा लिया। तो अगर उसने उस पृथ्वी का पूरा एक चक्कर लगाया तो अगेन मैगलेन प्रूव्स दैट आवर अर्थ इज इन स्फेरिकल शेप। नाउ देन द अर्थ एज अ हेवनली बॉडी तो यू नो दैट आवर अर्थ इज ऑल्सो द मेंबर ऑफ द
सोलर फैमिली एंड इट इज ऑल्सो टेक अ वन रेवोल्यूशन ऑफ द सन इन अ वन ईयर एंड ऑल्सो अवर अर्थ इज स्पिन्स ऑन देयर एक्सिस इन 24 आवर. तो दीज फ्यू एग्जाम्पल्स ऑल्सो प्रूव दैट अवर अर्थ इज इन स्पेरिकल शेप. तो नाउ स्टूडेंट्स, नाउ इट इज प्रूव दैट अवर अर्थ इज इन स्पेरिकल शेप. नाउ इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द अर्थ एज अ होम ऑफ ह्यूमन काइंड. थैंक यू.